साथियों नमस्कार। जब भी मौसम बदलते हैं तो हम लोगों को कफ और कोल्ड की समस्याएं सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। बदलते हुए मौसम के कारण मनुष्य को अक्सर गले से संबंधित इन सभी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, जैसे में टांसिल का बढ़ना, खांसी आना, सर्दी जुखाम या गले में खराश या गले में दर्द होना या छाती में बलगम होना। इन सभी समस्याओं का निवारण मात्र एक ऐसी आयुर्वेदिक दवा है जो इनसे छुटकारा दे सकती है। जब भी मौसम बदले या किसी पेशेंट को कफ और कोल्ड की समस्या हो रही है तो कुका टैबलेट मुल्तानी कंपनी का आप उपयोग करें। इसका डोज है 1 टैबलेट सुबह दोपहर शाम। 6 साल से लेके 12 साल के अंदर 12 साल के बाद आप इस टैबलेट का इस्तेमाल 2 टैबलेट सुबह दोपहर शाम कर सकते हैं, जिससे कफ और कोल्ड में यानी गले की समस्याओं में भी बहुत राहत मिलेगी। धन्यवाद।